अरे वो कैंडी वाले बुढ़े, तूने मेरे बेटे से 50 रुपए लेके इतना छोटा सा कैंडी वाला बंदूक दिया है। अरे मैडम जी 50 रुपए में इतना छोटा ही कैंडी आता है। मैं इसे तेरे मुंह में दे दूंगी, मुझे जल्दी बड़ा सा कैंडी बना कर दो वरना ये तुम्हारी दुकान तोड़ दूंगी। अरे नहीं ऐसा मत करना, ओके बनाता हूँ। अब इसमें मेरी क्या गलती, 50 रुपए में इतनी बड़ी ही कैंडी आती है। और वैसे भी खुद उसके बेटे ने वो वाली कैंडी चूज की थी, पर चलो कोई बात नहीं, मैं अभी उसके बेटे के लिए बड़ी सी बंदूक वाली कैंडी बना देता हूँ, नहीं तो वो औरत मेरा दुकान ही तुड़वा देगी। एक तो मेरा इतना नुकसान हो गया, ऊपर से आप लोग भी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। ऐसी औरत के साथ क्या करना चाहिए मुझे कमेंट में जरूर बताना। तो चलो फाइनली बंदूक वाली कैंडी मैंने बना दी। अरे वो बुढ़े कैंडी बनी है नहीं? हाँ मैडम बन गई, ये लो। अरे वाह बहुत अच्छी कैंडी बनाई। अरे मैडम पैसे।